दोस्तों देखिए, ये जो आपको सामने डॉगी दिख रहा है, हम शायद अपने लाइफ में पहली दफ़ा देख रहे हैं कि ये डॉगी, देखिए हम दूर से वीडियो को शूट कर रहे हैं। देखिए घास खा रहा है, सब हरा हरा नरम नरम घास है। हमारा लाइफ का ये पहला सीन है। आज तक पहले हमने कभी नहीं देखा कि डॉगी को घास खाते हुए। देखिए ना वहाँ पे कोई हड्डी है, ना कुछ और दिख रहा है, और इसकी स्थिति बहुत दुबला पतला दिख रहा है। अब वो हरा घास किस रीज़न से खा रहा है, शायद डाइजेशन के लिए या फिर कोई और चीज़ के लिए। देखिए हरा हरा सब टोटल जितना भी हरा घास दिख रहा है, ऊपर का नरम नरम पोर्शन जो भी होता है उसको खा रहा है वो।